आरआरबी रेलवे एनटीपीसी और रेलवे ग्रुप डी के पदों के लिए आवेदन करने वाले सभी उम्मीदवारों के लिए, उसके साथ ही साथ रेलवे में नई भर्तियों में आवेदन करने वाले उम्मीदवारों के लिए बहुत बड़ी अपडेट आई है। जैसा कि आप देख सकते हो, एनडीटीवी इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर रवीश कुमार जी द्वारा यह खबर प्रकाशित की गई है। रेलवे की दूसरे चरण की भर्ती नजदीक, लेकिन आरआरबी एनटीपीसी ग्रुप डी की परीक्षा का अब तक पता नहीं। 5 फरवरी 2020 के लेटेस्ट अपडेट है। और दोस्तों, इस लेटेस्ट अपडेट में रवीश कुमार जी द्वारा बताया गया है कि रेलवे ने बड़ी संख्या में रिक्त पदों को भरने के लिए वैकेंसी निकाली है। और दोस्तों, आपको बता दूं, पहले चरण की भर्ती प्रक्रिया का समय पूरा हो गया, लेकिन अभी तक परीक्षा की तिथि तय नहीं हुई है। दूसरे चरण की भर्ती का समय भी नजदीक है। जहां दोस्तों, रेल मंत्रालय द्वारा पिछले साल बम्पर भर्ती की घोषणा की गई थी और इस भर्ती के जरिए बहुत से लोगों को रोजगार दिया जाना है। मंत्रालय के मुताबिक इससे सीधे तौर पर 2,30,000 नौकरियां दी जाएगी। इसे लेकर मंत्रालय ने भर्ती प्रक्रिया को 2 चरणों में पूरा किए जाने की योजना बनाई है, लेकिन मंत्रालय पहले चरण की भर्ती परीक्षा को लेकर ही कोई फैसला नहीं कर पाया है। रेलवे द्वारा जारी शेड्यूल के मुताबिक दूसरे चरण की भर्ती करीब है, लेकिन पहले चरण की भर्ती परीक्षा को लेकर ही अब तक कोई फैसला नहीं किया गया है। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड द्वारा बीते साल रेल मंत्रालय ने कहा था कि दूसरे चरण की भर्ती की शुरुआत इस साल मई या जून में की जाएगी। ये भर्ती प्रक्रिया जुलाई अगस्त 2021 में पूरी की जाने की बात की गई है। इस चरण में रेलवे 99,000 पदों की घोषणा करेगा। इससे पहले भर्ती के पहले चरण के तहत आरआरबी एनटीपीसी और रेलवे ग्रुप डी भर्ती शामिल है, जिसकी घोषणा पिछले साल की गई थी। मंत्रालय ने कहा था कि आरआरबी एनटीपीसी और आरआरबी ग्रुप डी भर्ती के तहत 1,31,428 पदों की भर्ती की जानी है, जो कि इस साल अप्रैल या मई तक पूरी कर ली जाएगी। लेकिन अब तक परीक्षा की तारीख भी तय नहीं हो पाई है। रेलवे भर्ती बोर्ड ने एनटीपीसी के 35,208 पदों पर भर्ती के लिए 28 फरवरी 2019 को नोटिफिकेशन जारी किया था और इसके लिए करीबन 1,26,30,885 उम्मीदवारों ने आवेदन किया है। 15 अक्टूबर 2019 को जारी नोटिफिकेशन के अनुसार आरआरबी एनटीपीसी और रेलवे ग्रुप डी की एग्जाम को स्थगित कर दिया गया है। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड छात्रों के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ कर रहा है। अब लाखों छात्र एग्जाम डेट और एडमिट कार्ड की अपडेट का इंतजार कर रहे हैं। और दोस्तों, दूसरी सबसे बड़ी बात, जो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड रेल मंत्रालय ने अनाउंसमेंट की थी दूसरे चरण की भर्ती की, जिसमें 99,000 पद होने वाले, वो कब तक जारी की जाएगी, इसकी भी अपडेट आना अभी बाकी है। दोस्तों, बहुत बड़ी अपडेट है। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को प्रेस जरूर करें।